हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल वी आर फार्मर्स में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं गोबर की खाद के बारे में। दोस्तों, हमने कई बार यहाँ पे सुना है कि गोबर की खाद फसलों के लिए काफ़ी अहम होती है, काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। लेकिन आखिरकार यह गोबर की खाद खेती के लिए क्यों महत्वपूर्ण होती है, उसमें कौन कौन से घटक होते हैं, एनपीके की मात्रा क्या होती है, यदि 1 टन गोबर खाद ले तो उसमें हमें एनपी और के की मात्रा क्या मिलेगी, इसके बारे में पूरी की पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे गोबर की खाद के बारे में हम आपको यहाँ पे बता दें। तो दोस्तों, गोबर की खाद जो जानवरों का गोबर होता है और साथ ही साथ उसमें जानवरों का मूत्र और जो बाकी जो तमाम चीज़ें होती है, रॉ मटेरियल होता है, वह सब मिलाकर एक गोबर की खाद बनती है। गोबर की खाद बेशक हमारे फसलों के लिए काफ़ी अहम होती है, काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। तो इसमें एनपीके की मात्रा क्या होती है और बाकी तमाम कौन कौन से घटक होते हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे जानकारी सबसे पहले लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे गोबर में नाइट्रोजन की जो मात्रा होती है वह 0.5 से लेके 0.6% तक यहाँ पे गोबर में नाइट्रोजन की मात्रा आपको देखने को मिलेगी। यदि इसमें बात करें फास्फोरस की, तो फास्फोरस की मात्रा 0.25 से लेके 0.3% तक फास्फोरस की मात्रा गोबर में होती है। यदि हम यहाँ पे बात करें पोटैश की, तो गोबर में 0.5 से लेके 1% तक पोटैश मिलता है। हम यहाँ पे जो रासायनिक खाद इस्तेमाल करते हैं उसके मुकाबले यह गोबर की खाद में यह एनपीके की मात्रा काफ़ी कम है। गोबर की खाद में जो 50% नाइट्रोजन होता है और जो 20% फास्फोरस और पोटेशियम होता है, वह तो हमारी फसल को शीघ्र प्राप्त हो जाता है। इसमें अतिरिक्त तो गोबर की खाद में सभी तत्व जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, गंधक, लोहा, मैग्नीज, तांबा, जस्ता आदि जो सूक्ष्म घटक होते हैं दोस्तों, यह काफ़ी और भी कम मात्रा में होते हैं। लेकिन फिर भी यह एक ऑर्गेनिक खाद है, तो यह खेती के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। तो यहाँ पे यदि हम देखें कि इसमें जो मिट्टी में सुधार किस तरीके से होता है गोबर की खाद के कारण, तो यहाँ पे हम डिटेल देखते हैं। यदि हम बात करें मिट्टी के भौतिक सुधार के बारे में, तो गोबर की खाद के कारण मिट्टी में वायु संचार बढ़ता है, मिट्टी में जल धारण व जल सोखने की क्षमता भी बढ़ जाती है। मिट्टी का जो टॉप का लेयर होता है उसके स्तर में भी सुधार हो जाता है। साथ ही साथ पौधों की जड़ों का भी विकास अच्छा हो जाता है। मिट्टी के कण एक दूसरे से चिपकते हैं, मिट्टी का कटाव भी यहाँ पे कम हो जाता है। भारी चिकनी मिट्टी तथा हल्की रेतीली मिट्टी की संरचना का भी सुधार गोबर की खाद के कारण होता है। तो ये तो हुए दोस्तों मिट्टी के भौतिक सुधार के बारे में। अब यहाँ पे देखते हैं कि गोबर की खाद के कारण मिट्टी के रासायनिक गुणों पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पे सबसे पहले पौधों का पोषण तत्व अधिक मात्रा में मिलता है। यह गोबर की खाद का जो रासायनिक प्रभाव है दोस्तों, इसमें मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ की मात्रा भी बढ़ती है। साथ ही साथ मिट्टी के क्षार विनिमय क्षमता बढ़ जाती है। मिट्टी में पाए जाने वाले अनुपलब्ध पोषक तत्व उपलब्ध पोषक तत्व की उपलब्धता बढ़ती है। साथ ही साथ पौधों की कैल्शियम, मैग्नीशियम, मैग्नीज व सूक्ष्म तत्व की उपलब्धता भी यहाँ पे बढ़ जाती है। कार्बनिक पदार्थ के विच्छेदन से कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है। अनेक घुलनशील कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट बनती है। साथ ही साथ यदि हम बात करें मिट्टी के ऊपर जो गोबर खाद का जैविक प्रभाव होता है, वह कुछ इस प्रकार है। मिट्टी में लाभदायक जीवाणुओं की संख्या यहाँ पे बढ़ जाती है। साथ ही साथ लाभदायक जीवाणुओं की क्रियाशीलता भी बढ़ती है। अनेक जीवाणु मिट्टी के पोषक तत्व लेकर पौधों को प्रदान करते हैं। जीवाणु द्वारा वातावरण की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण अधिक होता है। जीवाणु जटिल नाइट्रोजन को अमोनियम नाइट्रेट आयंस में बदलते हैं। नाइट्रोजन का यही रूप पौधों द्वारा ग्रहण किया जाता है। तो दोस्तों, यह तो थी इन्फॉर्मेशन गोबर की खाद के कारण मिट्टी के ऊपर जो भौतिक, रासायनिक और जैविक परिवर्तन होता है उसके बारे में। यहाँ पे हम और एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लेते हैं। 1 टन गोबर की खाद में हमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटैश की मात्रा कितनी मिलेगी, इसके बारे में भी हम यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन लेते हैं। और एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन बता दें दोस्तों, गोबर की खाद को अंग्रेजी में FYM कहा जाता है, जिसका फुल फॉर्म फार्म यार्ड मैन्योर होता है। तो यहाँ पे हम यही देखेंगे कि एनपीके की मात्रा गोबर के 1 टन खाद में कितनी मिलती है। तो हमने पहले ही देखा था दोस्तों, गोबर में 0.5 से लेकर 0.6% नाइट्रोजन होता है। उस हिसाब से 1 टन में हमें 5.6 किलो तक नाइट्रोजन मिलेगा।
यदि हम यहाँ पे बात करें फास्फोरस की, तो फास्फोरस की मात्रा 0.25 से 0.3 तक होती है, जिस हिसाब से 1 टन FIM में हमें 3.5 किलो तक यहाँ पे फास्फोरस की मात्रा गोबर की खाद में मिलेगी। यहाँ पे हम बात करें पोटैश की, तो पोटैश 0.5 से लेके 1% तक होता है। उस हिसाब से 1 टन FIM में हमें 7.8 किलो तक यहाँ पे पोटैश की मात्रा मिल जाती है गोबर के खाद में। मतलब यहाँ पे ओवरऑल NPK की मात्रा है वह 1 टन में काफ़ी कम है दोस्तों, लेकिन इसकी एक ऑर्गेनिक खाद है दोस्तों, तो इसका साइड इफ़ेक्ट खेती के ऊपर बिल्कुल ना के बराबर होता है। तो इसीलिए गोबर की खाद काफ़ी अहम होती है खेती के लिए, और यह हमारे काफ़ी बेनिफिट देती है, जो कि हमने यहाँ पे देखा। भौतिक सुधार, रासायनिक सुधार और जैविक सुधार, इन सभी के बारे में हमें बेनिफिट मिलता है गोबर की खाद के कारण। तो इसीलिए गोबर की खाद दोस्तों खेती के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है, और इसमें गोबर में NPK की मात्रा भले ही कम हो, साथ ही साथ बाकी जो चीज़ें हैं जो हमारे फसलों के लिए अहम होते हैं वह भी यहाँ पे गोबर की खाद में यहाँ पे मिल जाते हैं, जिसमें बाकी जो तत्व है जो हमने आपको बता ही दिया था, लेकिन यहाँ पे फिर से रिपीट कर दे। इसमें NPK के साथ ही साथ कैल्शियम, मैग्नीशियम, गंधक, लोहा, मैग्नीज, तांबा व जस्त, यह जो बाकी एलिमेंट है वह हमारे गोबर के खाद में हमें मिल जाते हैं। तो बस ये तो थी डिटेल वीडियो गोबर के खाद के बारे में दोस्तों। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने किसान भाइयों के साथ, ताकि उन्हें भी यह इंपॉर्टेंट जानकारी मिल सके। यदि आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए हर बार ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो लाता हूँ। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।